मैं सपने को ख्वाब और आंसू को अश्क कहूँगा, उर्दू कहूँगा मगर एहसास कहूँगा। मैं सपने को ख्वाब और आंसू को अश्क कहूँगा, उर्दू कहूँगा मगर एहसास कहूँगा। मैं बेवक्त बेवजह और शायद कुछ भी कहूँगा, मैं बेवक्त बेवजह और शायद कुछ भी कहूँगा। बेजान कहूँगा मगर सरेआम कहूँगा। शुक्रिया। मैं नरेश जयपुर से बिलोंग करता हूँ, तो पहली बार परफॉर्म कर रहा हूँ, तो सबसे पहले माँ को डेडिकेट करना चाहूँगा। तो एक शेर के साथ शुरू करेंगे कि निगाहों में अश्क और दिल में जज्बात छिपते हैं, कि निगाहों में अश्क और दिल में जज्बात छिपते हैं, चेहरे से कुछ और मगर हाथों से ख्वाब लिखते हैं। तो शीर्षक है माँ कैसे किया, तो पढ़ूंगा। शायद सब कुछ तो याद नहीं मगर फिर भी मैं पूछता हूँ, कि शायद सब कुछ तो याद नहीं मगर फिर भी मैं पूछता हूँ, माँ कैसे किया। खुद गिले में निकाली रात मगर एहसास मुझे अश्क का ना होने दिया, कि खुद भूख नहीं है कहकर निकाला दिन मुझे हर वो पहला निवाला दिया, माँ बताना ये सब कैसे किया। शुक्रिया। हाँ शायद मैली थी वो हर साड़ी, हाँ शायद मैली थी वो हर साड़ी, जिसका हर बार आंचल मेरे सर पे दिया। खुद शायद हर पल बेसहारा थी वो, खुद शायद हर पल बेसहारा थी वो, पर मुझे हर पल हर बार सहारा दिया, माँ बता ना ये सब कैसे किया। शुक्रिया। अब लव पे आते हैं। कि निगाहों में अश्क और दिल में बेकरारी थी, कि निगाहों में अश्क और दिल में बेकरारी थी, मोहब्बत तो उन्हें भी हमसे बेहिसाबी थी। यूं तो ताउम्र का था समझना समझाना, यूं तो ताउम्र का था समझना समझाना, मगर अब समझने की बारी शायद हमारी थी। शुक्रिया। तो जिसकी वजह से मैं शायर बना उसके लिए कुछ कहना चाहूँगा कि तू हाथ तो बढ़ा, माना कि हम बिछड़ चुके हैं, टूट चुके हैं, रूठ चुके हैं, हाँ माना कि हम दूर हैं और शायद महफूज भी, माना कि हम बिछड़ चुके हैं, टूट चुके हैं, रूठ चुके हैं, हाँ माना कि हम दूर हैं और शायद महफूज भी। तुझे बाहों में ना समेट लूँ तो कहना, तुझे अपना ना बना लूँ तो कहना, पर तू हाथ तो बढ़ा। शुक्रिया। माना कि रास्ते अलग हैं और शायद कांटों से भरे भी, माना कि रास्ते अलग हैं और शायद कांटों से भरे भी, हाँ माना कि मंजिल एक है और शायद अनेक भी। रास्ते फूलों से ना सजा दूँ तो कहना, मंजिल कदमों में ना रख दूँ तो कहना, पर तू हाथ तो बढ़ा। शुक्रिया। तो अभी वुमेंस डे गया तो उस पर कुछ लिखा है कि अपनी बहन तो बहन और दूसरे की बहन माल, कि अपनी बहन तो बहन और दूसरे की बहन माल, ऐ जमाने ज़रा खुद की सोच तो संभाल। शुक्रिया। तो नारी के लिए लिखी है, शीर्षक है कमज़ोर नहीं है नारी है। शुरू करूँगा। तुम दुख दोगे वो सह लेगी, तुम रुलाओगे वो हंस देगी, तुम दुख दोगे वो सह लेगी, तुम रुलाओगे वो हंस देगी, हर खुशी की वो हकदारी है, कमज़ोर नहीं है नारी है, कमज़ोर नहीं है नारी है। तुम मारोगे वो सह लेगी, हंसते हंसते वो रह लेगी, तुम मारोगे वो सह लेगी, हंसते हंसते वो रह लेगी, ये ना उसकी कमज़ोरी है, कमज़ोर नहीं है नारी है। हर महीने रक्त बहा देगी, हर वक्त खुद को सजा देगी, हर महीने रक्त बहा देगी, हर वक्त खुद को सजा देगी, ये ना उसकी मजबूरी है, कमज़ोर नहीं है नारी है। एक लास्ट शेर के साथ विदा लेना चाहूँगा। अभी तो रास्ता नापा है शायद मंजिल पाना अभी बाकी है, अभी तो रास्ता नापा है मंजिल पाना शायद अभी बाकी है, ये खामोशियाँ थोड़ी जज्बाती ठीक है जनाब, ये खामोशियाँ थोड़ी जज्बाती ठीक है जनाब, लफ्ज़ बन तो रही हैं बस बवंडर आना बाकी है। शुक्रिया।